मैंने यूनिबेस के जितने भी सारे प्रोडक्ट्स लिए थे मुझे बहुत काफ़ी अच्छा किया। मुझे रात को सांस लेने में रात को 3 बजे सांस फूलती थी, सांस लेना होता नहीं था। तो इस प्रोडक्ट लेने के कारण कि कुछ 1.5 से 2 हफ्ते के बाद मुझे फ़र्क पड़ना चालू हुआ। क्या इससे लिया काफ़ी था अच्छा फीलिंग लग रहा है कि वो सब प्रॉब्लम होती नहीं है सांस वगैरह लेने की। और सारा कौन- ठीक है, बाकी हेल्थ भी थोड़ा ठीक हो गया। पर स्टेमिना बहुत कम होता था, मैं कुछ काम 5 मिनट भी करता था थक जाता था। तो उसके लिए प्रोडक्ट्स लेने के बाद से मतलब काफ़ी जो पहले जो मेरे बॉडी में था 80 से 90% एकदम फिट हो गया पूरा। क्या क्या प्रोडक्ट लिया आपने? इसमें यूनिबेस की मैंने लिया था, एक तुलसी ऑयल लिया था, लीवर डिटॉक्स लिया था और ब्लूबेरी लिया था। सुपर बेली। हाँ, सुपर बेरी उनको भी कैप्सूल मिले। और कैप्सूल ली थी लीवर डिटॉक्स। ओके। अभी कैसा लग रहा है आपको? अभी काफ़ी आराम हो गया। अभी आराम है? अभी ऐसा लगता ही नहीं कि स्टेमिना का कुछ फ़र्क ऐसा लगता ही नहीं कि प्रॉब्लम।